कैसे हैं आप सब। इंग्लिश की बुक रीड करना बच्चे को सिखा पाना बड़ा मुश्किल काम हो जाता था पहले, बट अब ऐसा नहीं है, क्योंकि अब हम बच्चे को पढ़ाते हैं फोनिक साउंड्स की मदद से। सबसे पहले मैं आपको समझाती हूँ कि फोनिक साउंड्स होते क्या हैं। हर अल्फाबेट की एक साउंड होती है हिंदी में, जिसकी मदद से बच्चा बुक रीड कर पाता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी हर अल्फाबेट की वो साउंड, और आने वाली कुछ वीडियोस में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि इन साउंड्स को जोड़ जोड़ के बच्चा कैसे इंग्लिश की बुक को इजीली पढ़ पाता है। तो चलिए आज सीखते हैं फोनिक साउंड्स। ए, जब हम छोटे थे तो हमें पढ़ाया जाता ए फॉर एप्पल, बट अब ऐसा नहीं है। अब बच्चे को पढ़ाया जाता है ए एप्पल। आप देखेंगे ए की साउंड होती है ए एप्पल, ए एप्पल। इस तरीके से आपने बच्चे को पढ़ाना है। बी की साउंड होती है बी बॉल। आप सुनेंगे बॉल, तो बॉल में आपको ब की साउंड सबसे पहले सुनाई देगी। बॉल मतलब बी की साउंड है ब। तो चलिए ऐसे अब हम सब देख लेते हैं। सी कैट, डी डॉग, E egg, F fish, F for fish नहीं पढ़ाना है हमने बच्चे को, हमने बच्चे को ही पढ़ाना है F for fish। इससे क्या होगा, जब बच्चे को इसकी साउंड क्लियर हो जाएगी ना, तो जब हम बच्चे को वर्ड्स पढ़ने के लिए देंगे तो वो साउंड की मदद से पूरे वर्ड को इजीली पढ़ पाएगा। जी की साउंड होती है grapes, H hen, I की साउंड होती है igloo। देखिए जब मैं बोल रही हूं तो आपको ई की साउंड सबसे पहले सुनाई देगी। जग। के की साउंड होती है काइट। एल की साउंड होती है लॉयन। एम की साउंड होती है मैंगो। एन की साउंड होती है नेस्ट या नोज। ओ की साउंड होती है ऑरेंज। पी की साउंड होती है पैरट। सबसे पहले आपने बच्चे को इंग्लिश पढ़ना अगर सिखाना चाहते हैं ना, तो पहले साउंड्स क्लियर करनी होती हैं। फिर बच्चे को हम लाते हैं 2 अल्फाबेट्स के वर्ड्स पे, फिर 3 वर्ड्स के। इस तरीके से हम बच्चे को पढ़ना सिखाते हैं। आगे की कुछ वीडियोस में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे आप बच्चे को 2 लेटर के वर्ड्स, 3 लेटर के वर्ड्स पढ़ना सिखा सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नहीं तो आपको वीडियोस नहीं मिल पाएंगी। तो नोटिफिकेशन बेल भी जरूर दबा लीजिएगा। क्यू की साउंड होती है क्वीन। आर की साउंड होती है रैट। एस की साउंड होती है सन। टी की साउंड होती है टब। यू की साउंड होती है अम्ब्रेला। वी की साउंड होती है वैन। डब्ल्यू की साउंड होती है इसमें आता है वर्क में ह की भी साउंड होती है वॉच। एक्स की साउंड होती है एक्स-रे। एक्स की साउंड होती है कस। ये समझाना थोड़े से बच्चे को मुश्किल होता है, बट समझ लेता है बच्चा अगर आप धीरे धीरे समझाएंगे तो। जैसे आ रही है ना साउंड बॉक्स, एक्स, तो कस की साउंड आती है। वाई की साउंड होती है याक। जेड बोलते हैं और हिंदी में इसकी साउंड होती है जू। तो ये थे फोनिक साउंड्स। आई होप आपके लिए ये इजी